सम अमेजिंग फैक्ट्स इन हिंदी। नंबर 7, अगर चांद नहीं होता तो एक दिन सिर्फ 6 या 12 घंटे का होता और एक साल में 365 की बजाय 1300 या 1500 दिन होते। नंबर 6, दुनिया का सबसे पहला कैमरा 1894 में बनाया गया था, जिससे फोटो खींचने में 7 घंटे 56 मिनट लगते थे। नंबर 5, अजीब बात है क्योंकि इस धरती पर जितने वजन लोगों का है उतना ही वजन चिट्ठियों का है। नंबर 4, कोका कोला का कलर हरा होता है पर इसमें फूड कलर को मिक्स करके इसके कलर को ब्लैक किया जाता है। नंबर 3, सिर्फ उल्लू ऐसे अजीब पक्षी हैं जो अपनी गर्दन को चारों ओर घुमा सकते हैं। नंबर 2, क्या आपको पता है कराटे का असली अर्थ बिना हथियार से लड़ना होता है। नंबर 1, क्या आप जानते हैं कि जब हम छींकते हैं तो हमारी छींकने की स्पीड 160 किलोमीटर/आवर होती है। आपको ये फैक्ट्स कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और मिलते हैं आपको अगले वीडियो में।